तो गाइस अभी आ चुके हैं हम सहज यूनिवर्सिटी के पीछे, ये सहज यूनिवर्सिटी और यहाँ हमारी बाइक खड़ी हुई है और अभी हम यहाँ पे शूट करने वाले हैं जी900 वर्सेस बेनेली की साउंड टेस्टिंग। तो रेडी हो जाओ गाइस। तो गाइस अभी करने वाले हैं जी900 और बेनेली का साउंड टेस्ट, तो जल्दी से जुट जाओ और वीडियो को लॉन्ग टाइम तक देखते रहो। चालू है क्या? अभी बेनेली का सुनाता हूँ। तो गाइस कैसा लगा बेनेली का साउंड? अब सुनाता हूँ जी900 का। हाँ चुभ रहा है इसका मेरे को ऐसा लग रहा है मेरे कान में। तो गाइस कमेंट करके बताओ दोनों में से कौन सी सबसे ज़्यादा लाउड है और सब्सक्राइब कर लो भाई, थोड़े सब्सक्राइबर बढ़ जाएंगे तुम्हारे भाई के।